Hello students, welcome you all to our first session of our chapter number 3. Students, we are starting with chapter number 3, that is pairs of linear equations in two variables in our mathematics subject. Okay, the name of the chapter once again, pair of linear equations in two variables. So first of all, we should understand that what is the meaning of linear equation in two variables. Linear equation in two variables ka kya matlab hota hai? लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल का मतलब एक ऐसा इक्वेशन जिसमें दो वेरिएबल्स हो, विच आर दोस टू वेरिएबल्स, एक्स एंड वाई. एक ऐसा इक्वेशन जिसमें दो वेरिएबल्स है एक्स एंड वाई, तो अपना लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स बन जाता है ए एक्स प्लस बी वाई प्लस सी इक्वल टू जीरो. सो वॉट इज द लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स? ए एक्स प्लस बी वाई प्लस सी इक्वल टू जीरो, वेन ए इज द कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएबल एक्स, b is the coefficient of variable y and c is a constant term. And one important condition for linear equation in two variables is that a square plus b square should not be equal to 0. What is the meaning of this condition? A square plus b square is not equal to 0. Is condition ka matlab ye hai ki a aur b saath mein kabhi 0 nahi ho sakte. A khali 0 ho sakta hai या बी खाली जीरो हो सकता है, बट ए एंड बी टुगेदर कैन नेवर बी जीरो. व्हाई? व्हाई ए एंड बी टुगेदर कैन नेवर बी जीरो? बिकॉज इफ ए इज जीरो देन दिस टर्म विल बी डिसअपीयरिंग, इफ बी इज आल्सो जीरो देन दिस टर्म विल आल्सो डिसअपीयर. सो खाली क्या बचेगा? कॉन्स्टेंट इक्वल टू जीरो, तो वो इक्वेशन ही नहीं बनेगा. अंडरस्टूड? सो फॉर अ लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स द इक्वेशन इज ए एक्स प्लस बी वाई प्लस सी इक्वल टू जीरो. And the condition is a square plus b square not equal to 0. It means that a square plus b square not equal to 0 means that a and b cannot be together 0. Akele 0 ho sakte, lekin saath mein kabhi 0 nahi ho sakte. Now, this linear equation in two variable represents a line in the graph. When we draw the graph, iska graph kaise banate? Aap logon ne 9th standard mein sikha hua hai. Whenever you draw the graph, you will see that it will represent a line. एक लाइन दिखाएगा ये. ओके, इट इज ए एक्स प्लस बी वाई प्लस सी इक्वल टू जीरो. तो लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स को जब आप प्लॉट करोगे तो आपको क्या मिलेगा? एक स्ट्रेट लाइन मिलेगा ग्राफ में. ओके, सो दिस इज लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल, एक लीनियर इक्वेशन. लेकिन हमारे चैप्टर का नाम क्या है? द नेम ऑफ द चैप्टर इज पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस. एंड व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द वर्ड पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस? मींस टू लीनियर इक्वेशंस आर देयर, टू लीनियर इक्वेशंस. सो वी आर टेकिंग द कंडीशन pair of linear equations in two variables. Okay, so let us take the two equations. Pehla equation hai a1x plus b1y plus c1 equal to 0. a1x plus b1y plus c1 equal to 0. And the other equation is a2x plus b2y plus c2 equal to 0. Students, once again, which are the two equations? a1x plus b1y plus c1 equal to 0. a2x plus b2y plus c2 equal to 0. In this way, we have a pair of linear equations. Okay, now let us consider the various situations in this two pair of linear equations. So, which are the various situations? पहले मैं आपको situation formula wise समझाऊंगा, फिर यही situation example देके भी समझाऊंगा. Okay, तो if a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2, a1 upon a2 मतलब दोनों x के coefficients और b1 upon b2 मतलब दोनों y के coefficients. If a1 upon a2 अलग से निकालो और b1 upon b2 अलग से निकालो और उन दोनों की वैल्यू सेम नहीं है, if a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2, then we can say that lines are intersecting, the two lines, क्योंकि दो lines है ना, the two lines are intersecting, दोनों line intersect कर रहे at one point. Okay, the both the lines are intersecting at one point, so therefore unique solution exists. उसके लिए इन दोनों लाइंस जहां पे इंटरसेक्ट करेंगे ना, इस तरह से दोनों लाइन इंटरसेक्ट कर रहे हैं, तो जिस पॉइंट पे इंटरसेक्ट करते हैं वो पॉइंट जो होगा ना, उसके जो कोऑर्डिनेट्स होंगे वो इसका यूनिक सॉल्यूशन होगा. उसके जो जैसे 2 3 निकला आंसर, ओके, तो 2 3 इसका यूनिक सॉल्यूशन है, x की वैल्यू 2 और y की वैल्यू 3. सो इफ a1 upon a2 इज नॉट इक्वल टू b1 upon b2, देन द लाइंस आर इंटरसेक्टिंग एंड देयरफॉर यूनिक सॉल्यूशन एग्जिस्ट एंड इक्वेशंस आर consistent. और जब solution exist करता है तो ऐसे equation को हम बोलते हैं consistent equations. क्या बोलते हैं? Consistent equations. Okay, now next case. Next case is if a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 and it is equal to c1 upon c2.
A1 upon A2 is equal to B1 upon B2 is equal to C1 upon C2. ओके, तीनों रेशियोज इक्वल है, पहला रेशियो, दूसरा रेशियो, तीसरा रेशियो, तीनों रेशियोज अगर इक्वल है देन द लाइंस आर कोइंसिडेंट. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द वर्ड कोइंसिडेंट? कोइंसिडेंट मीन्स सेम लाइंस. कोइंसिडेंट मीन्स सेम लाइन. आपने पहला लाइन ड्रॉ किया ये, और जब दूसरा लाइन भी ड्रॉ करोगे ना तो सेम ही लाइन मिलेगा. मीन्स बोथ द लाइन्स आर एग्जैक्टली सेम, एक के ऊपर एक है. ओके, एक के ऊपर एक लाइन, या फिर एग्जैक्टली सेम लाइन भी बोल सकते हो. So when the ratios, all three ratios are equal, then the lines are coincident. Now when the lines are coincident, then how many solution exists? तो क्योंकि एक लाइन के कितने सोल्यूशन होते हैं? Infinitely many. तो ऐसे दो लाइन्स तो सेम ही है, दोनों सेम ही है. So infinitely many solutions exist. How many solutions? Infinitely many solution exist and the equations are called consistent. क्योंकि solution तो exist कर रहा है ना. अगर solution exist कर रहा है तो हम बोलेंगे equations are consistent. और अगर सोल्यूशन एग्जिस्ट नहीं करेगा देन इक्वेशंस आर नॉट कंसिस्टेंट. ओके, सो वी हैव डिस्कस टू केसेस. नाउ थर्ड केस. इन थर्ड केस इफ A1 अपॉन A2 इज इक्वल टू B1 अपॉन B2, मींस फर्स्ट टू रेशियोज आर इक्वल बट द थर्ड रेशियो इज नॉट इक्वल. इट इज नॉट इक्वल टू C1 अपॉन C2. A1 अपॉन A2 इज इक्वल टू B1 अपॉन B2 बट दैट इज नॉट इक्वल टू C1 अपॉन C2. ओके, देन व्हाट हैपेंस? देन द लाइंस आर पैरेलल. पैरेलल मीन्स दोनों लाइंस ऐसे होंगे. ओके, एक लाइन ये ना तो दूसरा लाइन इसके बाजू में ऐसे. पैरेलल मीन्स नॉन इंटरसेक्टिंग लाइंस. दे बोथ आर पैरेलल टू ईच अदर, कभी इंटरसेक्ट करेंगे ही नहीं. ओके, और दो लाइंस अगर कभी इंटरसेक्ट करेंगे ही नहीं तो क्या उसका सोल्यूशन आएगा? नहीं आएगा. देन द लाइंस आर पैरेलल, सो नो सोल्यूशन एग्जिस्ट. नो सोल्यूशन एग्जिस्ट. इसका सोल्यूशन सेट क्या होगा? नल सेट. सोल्यूशन सेट इज नल सेट. नल सेट मतलब नो सोल्यूशन सेट. ओके, एंड द इक्वेशंस आर इनकंसिस्टेंट. और इक्वेशंस कैसे होंगे? इनकंसिस्टेंट. इनकंसिस्टेंट मींस नो सोल्यूशन. अगर सोल्यूशन होता है, भले यूनिक यानी एक सोल्यूशन हो या इन्फिनेटली मेनी हो, तो हम बोलते हैं इक्वेशंस आर कंसिस्टेंट. बट इफ देर आर नो सोल्यूशंस देन इक्वेशंस आर इनकंसिस्टेंट. सो स्टूडेंट्स, वी हैव डिस्कस्ड द थ्री केसेस. वंस अगेन लेट मी रिपीट. इफ A1 अपॉन A2 इज नॉट इक्वल टू B1 अपॉन B2 देन द लाइंस आर इंटरसेक्टिंग. दे विल इंटरसेक्ट and you will get exactly one solution. एक x की वैल्यू और एक y की वैल्यू exactly मिलेगी. And the equations are called consistent. If A1 upon A2 is equal to B1 upon B2 equal to C1 upon C2, then the lines are called coincident line, means same line. Okay, then infinitely many solutions exist and the equations are called consistent equations. Now, if A1 upon A2 is equal to B1 upon B2, first two ratios are equal, but the third ratio is not equal. Okay, then we say that the lines are parallel. दोनों lines parallel होंगे and no solution exist. दो lines parallel है तो कभी intersect करेंगे ही नहीं, और जब intersect नहीं करेंगे तो कोई solution होगा ही नहीं. Okay, and such equations are called inconsistent equations. I hope everybody understood that what is the meaning of linear equation in two variable. ये एक equation है and then we have taken pair of linear equation in two variables. Okay students, you have to note down this in your notebook. Okay. Now students, let us continue with the examples. अभी जो हमने तीन केस डिस्कस किए ना, when the unique solution exists, when equations are coincident, and when parallel lines exist. तो उस तरह से हम तीनों का एग्जाम्पल कर लेते हैं. सपोज द फर्स्ट एग्जाम्पल विच वी आर डूइंग इज दिस. 7x माइनस 15y इक्वल टू 2 एंड 5x प्लस 2y इक्वल टू 3. हियर वी हैव बीन गिवन टू पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस. One pair means two equations. तो इसका पहले हम क्या निकालेंगे? A1 upon A2. तो A1 upon A2 मतलब दोनों x के coefficient. तो A1 upon A2 means 7 upon 5. A1 upon A2 is 7 upon 5. And we are now finding B1 upon B2. तो B1 upon B2 कितना है? Sign के साथ लेने का. Minus 15 और B2 कितना है? 2. Okay? तो we got A1 upon A2 as 7 upon 5. And B1 upon B2 as minus 15 upon 2. Means your A1 upon A2 and B1 upon B2 are not same. Pehla ratio aur dusra ratio ka answer same nahi aaya. So when first two ratios are not equal, so we can say that lines are intersecting. Both the lines are intersecting and the unique solution will exist. Iska exactly ek solution aayega. Unique matlab ek solution. Ek x ki value aur ek y ki value. Now let us take another equation. 2x plus 3y equal to 9. 4x plus 6y equal to 18. तो इसका क्या करते हैं? पहले A1 upon A2. तो
तो ए वन अपॉन ए टू मीन्स टू अपॉन फोर, टू अपॉन फोर को कट करो, टू वन जर टू टू जर, तो वन अपॉन टू आ गया। नाउ बी वन अपॉन बी टू, तो बी वन अपॉन बी टू इज थ्री अपॉन सिक्स, तो थ्री वन जर थ्री टू जर, तो कितना आ गया वन अपॉन टू। नाउ सी वन अपॉन सी टू, स्टूडेंट्स ये दोनों देखो बाहर की तरफ है, इक्वल टू किस तरफ, इसको अंदर लेंगे ना तो ये माइनस नाइन हो जाएगा और ये माइनस एटीन हो जाएगा। तो सी वन अपॉन सी टू इज माइनस नाइन अपॉन माइनस एटीन, तो वैसे भी माइनस माइनस कट गया, नाइन वन जर नाइन टू जर, तो वन अपॉन टू। सो वी गॉट ए वन अपॉन ए टू एज वन अपॉन टू, बी वन अपॉन बी टू एज वन अपॉन टू, एंड सी वन अपॉन सी टू एज ऑल्सो वन अपॉन टू। सो ऑल थ्री रेशियोज आर इक्वल, वेन ऑल थ्री रेशियोज आर इक्वल देन वी से दैट द लाइन्स आर कोइंसिडेंट एंड इन्फिनेटली मेनी सॉल्यूशंस एग्जिस्ट। जब लाइन्स कोइंसिडेंट होते सेम लाइन, तो इन्फिनेटली मेनी सॉल्यूशंस एग्जिस्ट। ओके, नाउ लेट अस गो फॉर द थर्ड एग्जांपल, x plus 2y minus 4 equal to 0 and 2x plus 4y minus 12 equal to 0. Okay, here what happens? Let us find a1 upon a2. So a1 upon a2. यहाँ पे कोई नंबर नहीं है तो क्या होगा? 1. The coefficient will be 1. So 1 upon 2. Now b1 upon b2. b1 upon b2 means 2 upon 4, which is equal to 1 upon 2. Now c1 upon c2. So minus 4 upon minus 12. तो कितना आ गया? 1 upon 3. मतलब पहले के दो रेशियो सेम आया और थर्ड रेशियो सेम नहीं है। ए वन अपॉन ए टू इज इक्वल टू बी वन अपॉन बी टू, फर्स्ट टू रेशियो आर सेम बट इट इज नॉट इक्वल टू थर्ड रेशियो, सी वन अपॉन सी टू इज नॉट इक्वल, सो द लाइन्स आर पैरेलल। ऐसे केस में लाइन्स क्या होते हैं? पैरेलल, एंड नो सॉल्यूशन एग्जिस्ट। ओके, सो बाय दिस आई होप यू गेट द आइडिया दैट व्हेन यूनिक सॉल्यूशन विल एग्जिस्ट, व्हेन द लाइन्स विल बी कोइंसिडेंट एंड व्हेन द लाइन्स विल बी पैरेलल। ओके, अब आपको आइडिया आ ही गया होगा। ओके स्टूडेंट्स, नोट डाउन इट। नाउ स्टूडेंट्स लेट अस स्टार्ट सॉल्विंग टू स्टडी द मेथड्स ऑफ सॉल्विंग पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स। ओके, ये जो पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स होता है उनको सॉल्व करने के मेनली टू मेथड्स, देयर आर टू मेथड्स। द फर्स्ट मेथड इज कॉल्ड ग्राफिकल मेथड एंड द सेकेंड मेथड इज कॉल्ड एल्जेब्रिक मेथड। ओके, फॉर सॉल्विंग टू लीनियर इक्वेशंस, जो दो लीनियर इक्वेशंस हम बताते थे, ए वन एक्स प्लस बी वन वाई प्लस सी वन इक्वल टू जीरो, ए टू एक्स प्लस बी टू वाई प्लस सी टू इक्वल टू जीरो, उन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करने के दो मेथड है। एक है ग्राफिकल मेथड बाय ड्रॉइंग द ग्राफ। ओके, वी विल ड्रॉ द ग्राफ और दो लाइन्स उसमें प्लॉट करेंगे और दोनों लाइन्स जहां पे इंटरसेक्ट करते हैं, अगर इंटरसेक्ट कर रहे हैं तो ये उसका सोल्यूशन होगा। ऐसे इसके सारे केसेस हम डिस्कस करेंगे। तो वन इज ग्राफिकल मेथड एंड अदर इज एल्जेब्रिक मेथड, जिसमें हम सम सॉल्व करेंगे। नाउ एल्जेब्रिक मेथड इज फर्दर डिवाइडेड इनटू थ्री टाइप्स, व्हिच आर द थ्री टाइप्स ऑफ एल्जेब्रिक मेथड। वन इज सब्स्टिट्यूशन मेथड, सेकंड इज एलिमिनेशन मेथड, एंड द थर्ड इज क्रॉस मल्टीप्लीकेशन मेथड। द थ्री टाइप्स ऑफ एल्जेब्रिक मेथड आर सब्स्टिट्यूशन मेथड, एलिमिनेशन मेथड, एंड क्रॉस मल्टीप्लीकेशन मेथड। सो स्टूडेंट्स वंस अगेन, व्हिच आर द मेथड्स ऑफ सॉल्विंग पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स? There are two methods, graphical method, algebraic method. Okay, algebraic method is divided into three types, substitution method, elimination method, and cross multiplication method. Students, apne textbook mein, in our textbook, our chapter starts with graphical method. Okay, I am not going to start graphical method first. I am going to start with the other methods. After teaching all other methods, at last I will teach you graphical method. ओके स्टूडेंट्स, सो यू शुड बी रेडी विद द ग्राफ बुक ऑल्सो। वैसे भी हमने ग्राफ बुक खरीदा ही था क्योंकि सेकेंड चैप्टर में भी था और 14 चैप्टर में भी हमने किया था स्टैट्स के जो लास्ट के सम्स थे। सो यू शुड बी रेडी विद द ग्राफ बुक। जब मैं सारे मेथड्स कवर कर लूंगा, एट लास्ट आई विल स्टार्ट विद द ग्राफिकल मेथड। ओके स्टूडेंट्स, नोट डाउन द टाइप्स ऑफ मेथड। नाउ स्टूडेंट्स वी आर स्टार्टिंग विद एक्सरसाइज 3.2। I have told you that 3.1 is graphical method, we will do it later. Okay, 3.2 ka jo question 1 hai na, there they have given problem sums and they are asking us to form the pair of linear equations. Matlab dono equations ko pehle frame karo and then solve them graphically. And then we have to solve them graphically. So hum kya karenge, khali equation ke pairs bana denge aur jab graphical method sikhenge na, tab isko graph draw karenge. Okay, so let us see how to form the pair of linear equations. Okay, the first question is 10 students of class 10th. Total kitne students hai? 10 students took part in a mathematics quiz. If the number of girls is 4 more than number of boys, find the number of boys and girls who took part in the quiz.
Okay, so first of all, let number of girls equal to x and number of boys equal to y. So total कितने students थे? 10 students थे. So girls plus boys equal to 10, x plus y equal to 10. First equation is very easy. Why? Because there are 10 students in total, means girls plus boys कितना होना चाहिए? 10. So x plus y equal to 10. अब दूसरा statement क्या बोला है? Second statement ये देते हैं कि that number of girls is means equal to 4 more than number of boys. गर्ल्स जो है ना बॉयज से कितना ज्यादा है? 4 ज्यादा है. सो गर्ल्स मीन्स एक्स इक्वल टू बॉयज मीन्स वाई, वाई प्लस 4. तो ये प्लस वाई को इस तरफ भेज दिया, माइनस वाई, तो एक्स माइनस वाई इक्वल टू 4. सो दीज आर द टू इक्वेशंस. अब ये दोनों इक्वेशंस मिल गए तो इनको ग्राफिकल मेथड से सॉल्व करना है, जो मैं बाद में आपको सिखाऊंगा मैं. ओके, नाउ सेकेंड क्वेश्चन. ओके, सेकेंड क्वेश्चन इज 5 पेंसिल्स एंड 7 पेन्स टूगेदर कॉस्ट रुपीज 50. तो पहले हम मान लेते हैं कि लेट कॉस्ट ऑफ वन पेंसिल इक्वल टू रुपीज एक्स. एक पेंसिल का कॉस्ट एक्स एंड द कॉस्ट ऑफ वन पेन इक्वल टू रुपीज वाई. दीज आर वेरी इजी सम्स. ओके, इजी सम्स टू फ्रेम द इक्वेशन. तो पहला केस क्या है कि 5 पेंसिल और 7 पेन है. तो एक पेंसिल का एक्स रुपीज, तो 5 पेंसिल का कितना हो जाएगा? 5x. और कितने पेन से? 7 पेन. तो एक पेन का वाई रुपीज, तो 7 पेन का 7y. So 5x plus 7y equal to कितने रुपीज है? 50 रुपीज. 5 pencils means 5x, 7 pen means 7y, total cost रुपीज 50. And the second case is 7 pencils and 5 pens. So 7 pencils means 7x and 5 pens means 5y. It will cost in रुपीज how much? 46. So this is the second equation. 5 pencil का 5x, 7 pen का 7y equal to total कितना हो गया? 50 रुपीज. और 7 pencil का 7x, 5 पेन का 5y एंड द टोटल इज 46 रुपीज. सो आई हैव फ्रेम्ड द इक्वेशन, लेटर ऑन वी विल सॉल्व इट ग्राफिकली. नाउ क्वेश्चन 2 में क्या बोला है कि ये जो लीनियर इक्वेशंस दिए ना, इसमें से आप a1 अपॉन a2, b1 अपॉन b2, c1 अपॉन c2 यू हैव टू फाइंड एंड देन वी हैव टू चेक वेदर द लाइंस रिप्रेजेंटिंग द फॉलोइंग पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस इंटरसेक्ट एट ए पॉइंट. यानी लाइंस इंटरसेक्टिंग है या पैरेलल है या कोइंसिडेंट है, वी हैव टू चेक. So what we will do, we will find a1 upon a2. a1 upon a2 kitna hai? 5 upon 7. Now b1 upon b2. So b1 upon b2 kitna? Minus 4 upon 6. Cutting karo, 2 2s are 2 3s are. So you can see that a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2. Agar pehle ke do hi equal nahi hai, to teesra find karne ki zarurat nahi hai. Agar pehle ke do hi unequal hai, to third find karne ki zarurat nahi hai. So a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2. It means that lines are intersecting. I have taught you very clearly that when these two ratios are not equal, then the lines are intersecting. Means unique solution will exist. So, abhi khali manga hai ki line intersecting hai ki nahi hai. Toh hai. Second sum, same we will find A1 upon A2, then B1 upon B2 and then C1 upon C2. So, in second sum, you can see that all three ratios answers are same. Sabka answer half aa raha hai cutting karne ke baad. Means A1 upon A2 is equal to B1 upon B2 is equal to C1 upon C2. Since all three ratios are equal, we can say that lines are coincident. And if the lines are coincident, an infinitely many solution exist. Okay, students, third is ka sum aap log khud ba khud try karna. I am going for now question number 3. Okay. Now, students, let us start with question number 3. It is also same question on comparing the ratios A1 upon A2, B1 upon B2 and C1 upon C2. Find out whether the following pair of equations are consistent or inconsistent. Consistent है या inconsistent है कैसा पता पड़ता है? If solution exists, then it is consistent. भले unique हो या infinitely हो. अगर solution exists नहीं करता है, तो हम क्या बोलेंगे? Inconsistent. Okay, once again let me repeat that if the solution exists, भले unique solution होता हो या फिर infinitely many solution होता हो, इन दोनों cases में equations क्या होते हैं? Consistent. But there is only one case that no solution exists, then the equations are inconsistent. Okay, so let us see the first. इसमें मैं खाली दो ही sum कर रहा हूँ मैं, because all are same. A1 upon A2, B1 upon B2, C1 upon C2. So see the third sum. 3 upon 2x plus 5 upon 3y equal to 7. So here what we have to do, we have to give the LCM. पहले इसको हम normal equation में convert करते हैं, okay, simple form में. तो 3 इधर जाएगा और 2 इधर जाएगा. We are giving LCM. 3 3 is 9x और ये 2 5 is 10y. अपॉन में कितना आएगा? 2 3 इज़ 6. वी हैव गिवन दिस 3 हियर, 2 हियर एंड मल्टीप्लाइंग बोथ दिस टर्म हियर इक्वल टू 7. नेक्स्ट स्टेप में 9x plus 10y इक्वल टू
6 7s are 42 क्रॉस मल्टीप्लाई. ओके, तो ये पहला इक्वेशन और दूसरा इक्वेशन 9x-10y = 14. दीज आर द टू इक्वेशन. पहले इक्वेशन को हमने थोड़ा सिंपल फॉर्म में लेके आए, फिर दूसरा इक्वेशन को उसके नीचे लिख दिया. ओके, नाउ a1 upon a2 इज 9 upon 9, दैट इज हाउ मच 1. b1 upon b2 10 upon -10, 10 upon -10, दैट इज हाउ मच -1. तो हियर यू कैन सी दैट a1 upon a2 एंड b1 upon b2 आर नॉट सेम. a1 upon a2 1 निकला है, b1 upon b2 -1 निकला है. दे बोथ आर डिफरेंट एंड व्हेन बोथ द रेशियोज आर नॉट इक्वल वी कैन से दैट यूनिक सॉल्यूशन एग्जिस्ट एंड यूनिक सॉल्यूशन मींस इक्वेशंस आर कंसिस्टेंट. ओके, सेम नेक्स्ट वाला सम में, इस फिफ्थ वाला सम आई एम डूइंग नाउ. इसमें 3 इधर एलसीएम दे दिया, 3 2s आर 6 और नीचे 3 रहेगा, नेक्स्ट स्टेप में इधर दे देंगे क्रॉस, 3 8s आर 24. सो दिस इज योर फर्स्ट इक्वेशन एंड दिस इज योर सेकंड इक्वेशन. ओके, नाउ वी हैव फाउंड a1 upon a2 b1 upon b2 c1 upon c2 तीनों रेशियो फाइंड किया और तीनों रेशियो की वैल्यू सेम आ गई 2. नाउ सिंस ऑल थ्री रेशियोज आर इक्वल मींस इनफिनिटली मेनी सॉल्यूशन एग्जिस्ट. ओके, एंड व्हेन इनफिनिटली मेनी सॉल्यूशन, मतलब सॉल्यूशन तो एग्जिस्ट कर रहा है भले यूनिक हो या इनफिनिटली हो, तो इक्वेशंस आर कंसिस्टेंट. अगर किसी सम में ऐसा आता है ना, अगर किसी सम में आपको ऐसा मिलता है कि a1 upon a2 इज इक्वल टू b1 upon b2 पहले दो सेम है बट तीसरा सेम नहीं है, तो हम क्या बोलेंगे, नो सॉल्यूशन एग्जिस्ट. और उस समय हम क्या लिखेंगे, दैट इक्वेशंस आर इनकंसिस्टेंट लिखेंगे. ओके, सो स्टूडेंट्स द रिमेनिंग क्वेश्चंस, जो क्वेश्चन 4-5 जो इसके अंदर है, दे आर ऑल ऑफ ग्राफिकल मेथड विच वी विल डू लेटर ऑन. ओके, सो टुडे आई एम फिनिशिंग माय सेशन विद दिस ओनली दिस टॉपिक, कि किस तरह से इक्वेशन को आप कंसिस्टेंट या इनकंसिस्टेंट बताते हो, कब इंटरसेक्टिंग होते हैं, कब पैरेलल होते हैं, कब कोइंसिडेंट होते हैं. आई हैव टॉट यू द बेसिक फॉर्मूला ऑफ दिस चैप्टर. In the next session, I will start with the method of substitution. Substitution method for solving the pair of linear equations. Okay, students? Till then, thank you.